एक दिन एक छोटा बच्चा खुले पार्क में खेल रहा था। अचानक एक खतरनाक कुत्ता उसकी तरफ दौड़ा। बच्चा डर से चिल्लाया। तभी आसमान से आई सुपर कैट तेजी से उड़ती हुई आई और कुत्ते के सामने खड़ी हो गई। उसकी आंखों से निकली लाल रोशनी ने कुत्ते को डरा दिया। बच्चा मुस्कुराया और सुपर कैट ने उसे प्यार से उठाया। लोग पैर अपलॉड करने लगे। सुपर कैट बोली, जब तक मैं हूं कोई बच्चा अकेला नहीं, और उड़ गई। सुपर कैट और मासूमियत की जीत।